तो गाइस ये मेरी गाड़ी से जो डिस्क पैड निकला है वो ये है, आप इस विड्थ को देख सकते हैं। ये डिस्क पैड एकदम ख़त्म हो गया है और मैं आपको नया डिस्क पैड दिखाता हूँ। ये तो पुराना है जो गाड़ी में से निकला है और ये नया डिस्क पैड है। तो इसकी विड्थ आप देखिए, पैडिंग, ये जो नया है डिस्क पैड और इसकी पैडिंग देखिए। तो चेंज कराना ज़रूरी था, सेफ्टी वाइज भी और हब बचाने के लिए भी ये ज़रूरी था, तो इसलिए मैंने चेंज करा दिया इसको। लो भैया।